शहर में सदके के गोश्त के बाद परिंदे भी गैरकानूनी तौर पर फरोख्त होने लगे हैं, जबकि इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। इसी हवाले से रिपोर्ट करेंगी अक्सा मुख्तार। लाहौर की सड़कों पर चिड़ियां, कौवे और दीगर परिंदों की खुलेआम फरोख्त जारी। पंजाब वाइल्ड लाइफ एक्ट 2007 के तहत 57 इकसाम के परिंदे महफूज परिंदों के लिस्ट में शामिल किए गए, जिनके शिकार और फरोख्त पर सारा साल पाबंदी रहती है। महकमे के अमले की मिली भगत से दाता दरबार और टोलिंटन मार्केट समेत शहर के पोश इलाकों में भी परिंदे बेचने वालों की भरमार नजर आती है। डीजी वाइल्ड लाइफ खालिद अयाज के मुताबिक 2017 में इस गैर कानूनी कारोबार में मुलव्विस तकरीबन 100 लोगों को गिरफ्तार करके मजमूई तौर पर 5 लाख रुपए महकमाना मुआवजा वसूल किया गया। महकमे की जानिब से 5वें और 9वें स्केल पर वाइल्ड लाइफ वॉचर्स और इंस्पेक्टर्स भी तैनात किए गए, मगर जराये के मुताबिक आधे से जायद अहलकार दफ्तर जाते ही नहीं, ना ही हाजिरी का कोई सिस्टम मौजूद है। परिंदों की बका और तहफ़्फ़ुज़ का तकाजा है कि इस गैर कानूनी कारोबार की रोकथाम के लिए अमली इक़दाम किए जाएं। कैमरा टीम के हमरा अक्सा मुख्तार, लाहौर न्यूज़। लाहौर की सड़कों पर चिड़ियां, कौवे और दीगर परिंदों की खुलेआम फरोख्त जारी। पंजाब वाइल्ड लाइफ एक्ट 2007 के मुताबिक 2017 में इस गैर कानूनी कारोबार में मुलव्विस तकरीबन 100 लोगों को गिरफ्तार करके मजमूई तौर पर 5 लाख रुपए महकमाना मुआवजा वसूल किया गया। महकमे की जानिब से 5वें और 9वें स्केल पर वाइल्ड लाइफ शहर में सदके के गोश्त के बाद परिंदे भी गैरकानूनी तौर पर फरोख्त होने लगे हैं, जबकि इंतजामिया खामोश तमाशाई बन गई। इसी हवाले से रिपोर्ट करेंगी अक्सा मुख्तार। के तहत 57 इकसाम के परिंदे महफूज परिंदों के लिस्ट में शामिल किए गए, जिनके शिकार और फरोख्त पर सारा साल पाबंदी रहती है। महकमे के अमले की मिली भगत से दाता दरबार और टोलिंटन मार्केट समेत शहर के पोश इलाकों में भी परिंदे बेचने वालों की भरमार नजर आती है। डीजी वाइल्ड लाइफ खालिद अयाज